लेकिन जी ऐसा आप चेक करें ये जो है ये बीच में लाओ, ये देखो जी अभी आ गया, अभी 15 हो गया सब अभी तैयार ये हो गया। भाई सब चेक करें कैसे हो गया कैसे? ये देखें ये इसमें लाल कलर आ रहा है देखें वजन कितना मेरा 2-2.5 किलो वजन है सर इसका 2-2.5 किलो वजन है, 2-2.5 किलो वजन है लेकिन ये बहुत भारी है हम ये खुदाई में मिला है ठीक है जी कब्रिस्तान में मिला है बस तो ये खबू खूर का निशान है, ये दशो खूर का निशान है। मना भाई गिर जा निकल भाई।